हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है प्रियंका काका। ओके, आज हम बनाने जा रहे हैं, ये है अदरक। ये अदरक पाक हम बनाने जा रहे हैं। आज मैं आपको इसकी एकदम सिंपल रेसिपी आपको बताऊंगी। जब भी सर्दी होए, उधरस होए और हमें सर्दी उधरस और कफ हो जाता है ना, तब हम इसको खाते हैं ना, तो ये जल्दी से मिट जाता है हमारा कोल्ड। ओके, तो प्लीज़ फ्रेंड, आप मेरी स्टाइल से अदरक पाक बनाना सीखो। ये विंटर की सीज़न में बहुत खाया जाता है। तो आज मैं आपको ये एकदम इजी और झटपट बनने वाली ये रेसिपी है जो मैं आज आपको सिखाऊंगी। ये है अदरक, ये है कोकोनट है जो उसका बूरा बोलते हैं। ये बाहर फ्रेश मिलता है क्रश कोकोनट। और ये है जैगरी है, और ये है हमारा आटा है। ये गेहूं का करकरा आटा हुआ है फ्रेंड्स। ओके, अब हम ये जिंजर को अभी छीन लेंगे। ये छीनेंगे ना, तभी इसका अच्छा टेस्ट आएगा फ्रेंड्स। और मुंह में भी ऐसा नहीं लगेगा कि हम जिंजर पाक खा रहे हैं, क्योंकि हम इसको अच्छे से सेकेंगे। देखो फ्रेंड्स, ये हमारा देखो जिंजर कितना पतला पतला और अच्छा हुआ है ना। ये अच्छा लगता है जिंजर पाक। ओके, तो फ्रेंड्स, हम ये सारा जिंजर ऐसे इसके अंदर एकदम थोड़ा स्मॉल स्मॉल छीन लेंगे। देखो फ्रेंड्स, अब हम इसके अंदर ये घी डाल रहे हैं। ये हमने 5 to 6 टेबल स्पून घी लिया है। इसके अंदर हम पहले ये गेहूं का करकरा आटा है जो हम सेक लेंगे। उसके बाद हम ये अदरक सेकेंगे। ओके फ्रेंड्स, देखो फ्रेंड्स, ये हमारा आटा अभी सिक रहा है। ये थोड़ी देर में ही सिक जाएगा। ओके, देखो फ्रेंड्स, ये हमारा लोड अभी थोड़ा बहुत सिक चुका है। बस अभी 2 मिनट की देरी है। देखो फ्रेंड्स, ये हमारा आटा सिक चुका है। अब हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। फिर हम ये अदरक इसके अंदर सेकेंगे अच्छे से। देखो फ्रेंड्स, ये हम इसके अंदर घी डाल रहे हैं। अब हम इसके अंदर ये हमारा अदरक सेकेंगे। ओके फ्रेंड्स, ये हमने अदरक डाल दिया है फ्रेंड्स। अब हम इसे अच्छे से सेकेंगे जब तक इसका कच्चापन दूर ना हो जाए, तब तक हमें इसको सेकते रहना है। ओके फ्रेंड्स, देखो फ्रेंड्स, ये हमारा अदरक अभी सिक रहा है। अब हमें इसे थोड़ा ही सेकना है क्योंकि ये ऑलमोस्ट अभी पक चुका है। ओके फ्रेंड्स, अब हम इसके अंदर डालेंगे ये हमारा हमने सेक लिया था वो हम आटा डालेंगे। ये आटा डाल रहे हैं हम। ओके फ्रेंड्स, फिर हम इसके अंदर अभी ये कोकोनट डालेंगे। गुड़ डाल दिया है हमने। फिर हम इसके अंदर कोकोनट डालेंगे अभी। और हमें इसके अच्छे से ऐसे हमारा जैगरी मेल्ट ना हो जाए तब तक इसे अच्छे से सेकना है। देखो फ्रेंड्स, अब हम इसके अंदर कोकोनट डाल रहे हैं।
ओके फ्रेंड्स, और देखो अब ये कितना अच्छा और टेस्टी बना है फ्रेंड्स आप इसके अंदर ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हो। ओके, जो भी आपको ड्राई फ्रूट पसंद हो वो ड्राई फ्रूट आप इसके अंदर डाल सकते हो। हमारा भी जैगरी मेल्ट हो चुका है फ्रेंड्स, अब हम इसको गार्निश करेंगे। देखो फ्रेंड्स, ये हमने इसके अंदर सेट कर दिया है और इसके अंदर हमने कट भी लगा लिए है और ये हमने बादाम से ये गार्निश कर लिया है फ्रेंड्स। ओके फ्रेंड्स, आप भी ऐसा अदरक पाक अपने घर बनाओ, ये झटपट बन जाता है और इससे कोल्ड नहीं होता है। कोल्ड हो तभी खा सकते हैं इसको, जहाँ हमें सर्दी बुखार या कफ सिरप जो भी है हम इसको झटपट बना के खा सकते हैं। आप भी हम मेरी ये रेसिपी से अपने घर अदरक पाक बनाओ और सबको खिलाओ। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलना फ्रेंड्स, प्लीज़।